और आप दोस्तों को बताते चलें, हमारे पास आल कंपनियों के कंप्रेसर दस्तयाब हैं, फ्रिजों के इन्वर्टर। किसी भाई को चाहिए हो फ्रिज के कंप्रेसर मौजूद हैं और यूनिवर्सल हमारे पास कार्ड है। ये उन भाइयों के लिए तोहफे हैं जो परेशान रहते हैं कि यार फ्रिज का कंप्रेसर ख़राब है कि किट ख़राब है। अली भाई इधर दिखाएं ज़रा, ये मैं आप भाइयों को दिखा रहा हूँ अभी। ये हमारे पास एक यूनिवर्सल कार्ड है, आल कंपनियों के कंप्रेसरों को ये हमारा कार्ड लग सकता है। किसी भाई को चाहिए हो, पूरे पाकिस्तान में पहुंच दे रहे हैं हम। तो ये देखें, इंशाल्लाह स्टॉक हमारे पास मौजूद है। तो हमारे नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं 0321 10 18 116। शुक्रिया।